BM से एयर फिल्टर भी लिया है। व्हाट्स अप माय पीपल, वेलकम टू माय व्लॉग। मेरा नाम है रितेश और आप देख रहे हो फ्यूरियस 15। ऑल दो मेरा चैनल का नाम अभी तक यही है जो मेरा इंस्टा का यूज़र नेम है। अभी तक डिसाइड नहीं किया कि यूट्यूब का चैनल का नाम क्या रखना चाहिए, तो ऑल दो मैंने यही रखा है। सो आज का व्लॉग सीधा स्टार्ट हो रहा है डायरेक्ट मोटो व्लॉग में, क्योंकि मुझे आया था फ़ोन मेरे दोस्त का, तो वो बोला थोड़ा काम है उसके बाइक में तो चल। आपने देख ही लिया होगा टाइटल में कि क्या करने जा रहा हूँ। आज हम लोग लगाने आ रहे हैं जीटी में रेड रूस्टर। आगे सब बताऊँगा कि क्या करने वाला हूँ क्या क्या नहीं। पहले तो मैं उसके घर पे आ रहा हूँ, उससे मिलता हूँ, फिर वहाँ से हम लोग निकलेंगे गाड़ी का काम करने। मैं मेरे दोस्त के घर पे आ गया और उसका जीटी निकाल रहे हम लोग। लेट्स गो। ऑल दो उसने हेलमेट नहीं पहना है और ग्लव्स भी नहीं, मैंने भी ग्लव्स नहीं पहना है, क्योंकि ये स्टोर हम लोग के सामने ही है जहाँ से हम लोग रेड रूस्टर लेंगे और लगाएंगे। तो ऑल दो हेलमेट पहनने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, कल्याण डोंबिवली में कोई हेलमेट पहनता ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हेलमेट का कोई कंपलसरी का कुछ सीन ही नहीं है, इसलिए कोई पहनते ही नहीं है। जाते हैं स्टोर में और वहाँ से इसका रेड रूस्टर लेके लगा लेते। तो अभी हम लोग का यही डिस्कशन हो रहा था दोनों में कि रेड रूस्टर लेके वहाँ पे ही लगाएंगे, वहाँ पे इंस्टॉलेशन करेंगे या खुद करेंगे, क्योंकि वो सिर्फ जस्ट प्लग एंड प्ले है ना। तो हम लोग सोच रहे थे हम लोग खुद ही लगाएं, बट मैं उसको बोला कि नहीं ऐसा मत कर, उन लोग से करते, क्योंकि वो लोग प्रोफेशनल है, उन लोग को आइडिया रहता है कैसे क्या करने का। तो एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि वो लोग बहुत टाइम लगाते हैं, इसलिए हम लोग चाहते थे कि हम लोग खुद से करें, और तो क्या हम लोग को खुद को भी एक एक्सपीरियंस मिले कि कैसे लगाते हैं ये सब चीज़ें। देखते हैं, अभी वहाँ जाके डिसाइड करेंगे क्या करना है। अगर उन्होंने जल्दी लगा के दिया तो वहाँ से लगा लेंगे। हाँ, और आज मैंने थोड़ा बहुत एंगल है ना जो कैमरा का वो चेंज किया है। जो मेरा पहला वाला माउंट था वो माउंट खोल के मैंने दूसरा माउंट लगाया है, तो मेरे को चेक करना है कि ये वाले माउंट में कैसा वीडियो आता है। हम लोग अभी पहुंच गए स्टोर, तो मैं एक बार राइड करूंगा जीटी और दिखाऊंगा कि कैसा आवाज़ आ रहा है इसका, स्टॉक में कैसा साउंड कर रहा है, फिर दिखाऊंगा कि रेड रूस्टर में कैसा साउंड कर रहा है। लेट्स स्टार्ट। बताओ कमेंट में कैसा लग रहा है ये स्टॉक साउंड। भाई साहब, डोंबिवली का रोड क्या हो गया है, मज़ा ही नहीं आ रहा है। यहाँ पे रुकता हूँ और दिखाता हूँ एक बार स्टॉक साउंड कैसा कर रहा है। तो कुछ ऐसा साउंड करता है स्टॉक।
रोड क्या ही खराब है। कैसा आवाज़ कर रहा है भाई लोग, मेरे को तो स्टॉक में इतना मज़ा आ रहा है ना कि क्या बोलूँ। रेड रूस्टर लगाने का भी ज़रूरत नहीं है, पर हाँ रेड रूस्टर लगाने के बाद और ज़्यादा मज़ा आएगा। बट ऑल दो फन तभी थोड़ा सा कम हो जाता है जब पुलिस का रेस्ट्रिक्शन आ जाता है। तो ऑल दो मुंबई में बहुत पुलिस पकड़ रहे हैं। मोस्टली नवी मुंबई साइड में बहुत पुलिस पकड़ रहे हैं बिकॉज ऑफ एग्जॉस्ट। और बहुत मज़ा आ रहा है यार जीटी चलाने के लिए। जीटी चलाने का मज़ा ही अलग है। एवरी मैन्स ड्रीम बाइक जीटी। तो एग्जॉस्ट ठंडा होने के लिए ये पानी डाल रहा है ताकि हम एग्जॉस्ट चेंज कर सके। ये पानी और डाल दे। देसी जुगाड़। क्या क्या करना पड़ता है भाई लोग, क्या क्या करने के लिए। सो अभी हम लोग काम करने चालू करेंगे और BMC एयर फिल्टर भी लिया है, तो ये BMC एयर फिल्टर लगाएंगे और ये लगाने वाले हम लोग रेड रूस्टर। मज़ा आने वाला है, बहुत सही मज़ा आने वाला है। अभी इंस्टॉलेशन प्रोसेस भी दिखाऊंगा कि कैसा क्या इंस्टॉल कर रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है फुल ऑन ये पील ऑफ करने के लिए कैसा मज़ा आ रहा है तेरे को? घूंघट हटा रहा है फुल ऑन अनबॉक्सिंग मेरा चालू है। कंपटीशन चालू लगता है, कौन पहला करेगा भाई ओ फाइनली ओनर ने पहला खोला है। ओनर ने पहला खोला है। इसका वैसे पहले खोला मैंने। नहीं चेक कर लेना। क्यों का है मस्ती। तो ये साइड का भी लग गया है ऑलमोस्ट। फिर अभी इसके बाद BMC फिल्टर लगाएंगे और चालू करेंगे। क्या कर रहा है तू? क्या कर रहा है तू? ये अभी से उंगली करने लग गया है भाई। अभी से DV किलर खोलना है हम लोग को। ये अभी से DV किलर खोल दे रहा है। ये साइड का खोल के लगा रहा है, ये साइड का निकाल रहा है भाई। वैसे ही निकालेंगे ना, निकालना उसको एक बार। निकालना ये देखो DV किलर, कुछ ऐसा दिखता है DV किलर भाई लोग। कैसा लगा भाई आवाज? पटाखे ब्रो, पटाखे। सो अभी लगने वाला है BMC एयर फिल्टर यहाँ पे। इसको पूरा खोला जा रहा है।
सो स्टॉक कुछ ऐसा लगता है भाई, ये गर्म हो गया है, हल्का गर्म हो गया है। रस्ट है अभी। ये देखो कितना गंदा हो गया था, गंदा हो गया था। स्टॉक कुछ ऐसा लगता है। और ये फिट हो गया यहाँ पे। वो खाता हूँ। सो अभी चालू होने आ रहे विथ BMC फिल्टर। कैसा लग रहा है भाई? क्रेजी की। सो आज का ब्लॉग इतना ही। आप लोग को फिर कैसा लगा ये रेड रूस्टर का साउंड और GT में और BMC फिल्टर के साथ कैसा लगा ये साउंड, मेरे को कमेंट में बताओ। और बाकी कुछ इंक्वायरी रहेगा इसके रिलेटेड तो मुझे पूछो कमेंट में, मैं बता दूंगा। ऑल्दो आज के लिए इतना ही, और तब तक के लिए बस। कैसा लग रहा है फिर तेरे को? एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया। चलो बाय बाय गाइस।